अब भी ठीक करके देता हूँ। हाँ। को हेल्प कर। अब भी ठीक करके देता हूँ। अभी मालूम पड़ा मेरे को प्रॉब्लम क्या है। स्पार्क प्लग में लोचा है। ये लोडकर जी। डिबरी खोलने का पाना दे मेरे को। ये लो। अरे मैं तो पूरा काला हो गया यार। तो तू जब इधर आया था तो कौन सा गोरा था? अभी ये क्या हुआ? अरे कुछ नहीं, गियर बॉक्स टूट गया। अभी ठीक करके देता हूँ। अभी ठीक करके देता हूँ, अभी ठीक करके देता हूँ। जब से अभी ठीक करके देता हूँ। कब करेगा ठीक? गिर गर्दन घाट का नाम सुन? अरे वो कहानी मैं बाद में सुना दूंगा। आप तो। जाके काम करो। कौन सी कहानी है? अभी मेरे को समझ में आया इसका एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। इसका पूरा गियर बॉक्स बाहर निकलना पड़ेगा। गियर बॉक्स? फिर तो बहुत वक्त लगेगा। तो रोलर को खांदे बोलो, लास्ट के लेके जाओ। रोलर खांदे वर्गे होंदा की मला विचित्र लगी। मत कर। करना क्या बोलो? अरे मैकेनिक को बोलो और पूरा गियर बॉक्स बाहर निकलवाओ। ये जो बोल रहा है ना करो। वो वेल्डिंग मशीन में लेके आना, 4-5 खड्डा गिर गया उसको भरने का है। भाऊ हाँ। जो बोलता कर। और कुछ चाहिए? 2-3 चाय, एक वड़ा पाव, बिरयानी बोल दे। हवा मेरे को इसकी तरह बरोबर लग रही है, पर ये पहिए अगर हम निकाल सके तो मालूम पड़ेगा कि इसकी इधर लोचा क्या है। लगता है इसका एक एक पार्ट है ना काट के इधर से लेके जावे वही अच्छा है। अरे लौंडकर। हाँ भाई। अरे जरा गियर बॉक्स में घुस के देख, तू या घोरपट तो नहीं घुसले उधर। सब देख लिया उधर। अरे गंगया, अरे इसमें देख कॉर्पोरेटर है कि नहीं देख। ये ये थोबड़ पे क्या लाइट मार के बैठा, ये दाढ़ी बनो के तेरा सलून में बैठे। हट हट लाइट मार उधर, लाइट मार। ओ भाई साहब 1 मिनट जरा। हाँ बराबर देख रहे उधर। क्या चाहिए?